एकमात्र बुलेट प्रूफ जानवर जिसका AK-47 की गोलियां भी कुछ नहीं बिगाड़ सकती हैं। छुरी चाकू तो इसका क्या ही कर लेगी। ये जानवर सेंट्रल साउथ अमेरिका में पाया जाता है, जो अपनी प्राकृतिक बुलेट प्रूफ खोल से जाना जाता है। इसका नाम आर्मेडिलो है, जो 5 से 59 इंच तक का होता है और इसका वजन 100 ग्राम से 55 किलो तक का भी हो सकता है। लेकिन इनकी देखने की क्षमता बहुत कम होती है और सूंघने की क्षमता बहुत हाई होती है, जिससे ये अपने खाने और खतरे को बड़े आराम से सूंघ के भाग सकते हैं। और जब भी इनके ऊपर खतरा आता है तो ये अपने बुलेट प्रूफ खोल के अंदर चले जाते हैं और एक गेंद का आकार ले लेते हैं। एंड ऐसी वीडियोस के लिए फॉलो एंड लाइक जरूर करना। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके